Yes, good afternoon. Good afternoon, sir. Good afternoon. Last day, what was the thing that we did in the last class? What was the last thing? I guess we were solving question based on the friction, right? And the last question was based on inclined surface, I guess. Yes, sir. Yes, sir. Okay, chaliye. तो अब देखो फिर से एक क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर उसके बाद इस टॉपिक को आज खत्म हो जाएगा ये टॉपिक, और इसी में एंड में आई विल डिस्कस स्यूडो फोर्स, द कॉन्सेप्ट ऑफ स्यूडो फोर्स, बिकॉज आई मिस्ड आउट दैट कॉन्सेप्ट ऑफ स्यूडो फोर्स इन द प्रीवियस चैप्टर, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन. सो आई विल डिस्कस दैट कॉन्सेप्ट हियर, एंड देन वी विल डिस्कस द डायनेमिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन, वेयर वी विल कंसीडर द सेंट्रीपिटल फोर्स एज वेल एज सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एंड वी विल सी द concept of forces acting on a body going in a circular path. So these are the topics which we are supposed to cover in this chapter. So before we go to those topics, or before we go to the end of this chapter, we will solve a question first based on the inclined surface. And I would like to see how many of you can solve this, because it is based on the previous concept which we have already dealt in the last class. So this angle is 37 degree, this is 53 degree. Ye do angles ho gaye. और यहाँ पर आपका पुली है सर, एंड लेट्स से कैन आई आस्क डाउट सर? यस सक्षम, यू कैन आस्क इफ योर डाउट इज रिलेटेड टू दिस चैप्टर. यस बोलो बोलो बोलो, पहले बोलो सर. क्वेश्चन बड़ा है तो चैट में भेज रहा हूँ. क्वेश्चन सेंड मी इन द चैट, बट डू वन थिंग, या तो आप एक काम करिए ना, इज इट रिलेटेड टू दिस चैप्टर और इज इट फ्रॉम सम अदर चैप्टर? योर डाउट इज असाइनमेंट सर, कल का असाइनमेंट से. कल का असाइनमेंट, अच्छा तो भेजो. और फिलहाल मैं एक क्वेश्चन बना रहा हूँ यहाँ पर, उस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करेंगे. 5 किलोग्राम, ये 10 किलोग्राम. यहाँ पर द कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ऑन दिस सरफेस म्यू इज इक्वल टू 0.2, एंड द कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ऑन दिस सरफेस म्यू इज इक्वल टू 0.2, एंड यहाँ पर 0.1 ले लो. दिस इज 0.1 and this is 0.2. These are the values of coefficient of friction. Obviously, these bodies will slide in any of the direction. Kisi ek direction mein to ye body slide karegi. So you are supposed to calculate the value of acceleration of the bodies and the value of the tension in the string. This is what the question is demanding. You have to find out the two values. One is acceleration and another one is tension. Aap isko solve karo jab tak main question dekhta hoon. इसका क्या नाम है सक्षम का. अ ब्लॉक ऑफ मास 1 केजी रेस्ट ऑन एन इंक्लाइन एज शोन इन. तो यू कैन नॉट शो द फिगर. ओके एनीवेज, इसके आगे क्या है? Are you trying this, whatever I have given on you on the screen? Yes, are you sir. People trying this question? Okay. Yes, sir. ठीक है, try it by yourself and see whether is the issue where you can solve it or not. Okay, a block of mass 1 kilogram rest on an incline as shown. There is an angle of 37. ठीक है, इसके आगे क्या है सक्षम? Can you please tell me the question by unmuting your mic, despite of writing it in chat. Yes, can sir. You please read out the question for me? A block of mass 1 kg rests on an incline as shown in figure. Mm-hmm. What must be the frictional force between the block between the block and the incline if the block is not to slide along the incline when the incline is accelerating at the right to the right at 3 m/s². See, the question is basically you will not be able to solve it now because the question has a concept of pseudo force also. It can be solved with respect to the ground also, but we would like to solve this question by the concept of pseudo force. And I have just told you we haven't done this pseudo force in the previous chapter because I missed out this topic in the previous chapter. So I'll complete it today. And after the completion of this topic, which is called a pseudo force, you will be able to solve these kind of questions. Right, Saksham? Sab,
एवरीवन कैन यू एवरीवन कैन हियर मी और नॉट, पहले ये तुम बताओ। यस सर। ठीक है, आप लोग ये क्वेश्चन सॉल्व करिए और जल्दी करिए। अब आप लोग ये क्वेश्चन सॉल्व करिए, आई विल जस्ट चेंज माय नेटवर्क कनेक्शन, तो मैं थोड़ी देर के लिए गायब होता हूँ, बट आप लोग को क्वेश्चन मिल चुका है, यू ट्राई इट। एक मिनट का मुझे टाइम दो सो दैट आई कनेक्शन। उल्टा हो जाता है। ठीक, ओके तो बहुत टाइम हो गया, तो चलो अब करते हैं इसको। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप दैट वी शुड डू हियर? वी हैव टू ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम, राइट? क्या करना है पहला स्टेप? पहला स्टेप फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ। तो अगर इफ यू विल ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम, हाउ विल यू ड्रॉ इट? तो देखिए सर, सबसे पहली बात, दिस एंगल ऑफ दिस सरफेस इज 37 डिग्री। पहला पॉइंट तो ये कि सर यहां पर mg आएगा, जिसको हम रिजॉल्व करेंगे, तो ऑब्वियसली देयर विल बी mg cos 37 डिग्री। एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ m? इट इज 10। तो 10 मल्टीप्लाइड बाय 10 विल बी 100, एंड दिस विल बी cos 37। cos 37 इज 4/5। आई एम डायरेक्टली पुटिंग द वैल्यूज, ठीक है। और यहां पर क्या आएगा? यहां पर आएगा mg sin 37। mg sin 37 मतलब mg इज 100, sin 37 इज 3/5, ठीक है। यहां पर क्या आएगा सर? यहां पर देयर वुड बी अ नॉर्मल लाइक दिस। अच्छा, मैं ये अस्यूम करूंगा कि दिस होल सिस्टम इज गोइंग दिस वे। सर, व्हाई आर यू अस्यूमिंग दिस? द रीजन इज कि यहाँ पर इसका मास ज्यादा है और इस पे जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो कम है। इसका मतलब अगर सिस्टम चलेगा तो अल्टीमेटली इसी डायरेक्शन में चलना चाहिए। यस, कोई कुछ कह रहा है? लेकिन वहां उस अदर साइड का एंगल भी ज्यादा है ना। इंक्लिनेशन ज्यादा है। हाँ, ये पॉसिबल। देखो, बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करता है, बट आई हैव टू मेक अ गेस। I'm making a guess. My guess can be wrong or it can be right. I'll have to take any one of the direction, right, Harshit? So I have to take any of the direction for the acceleration. So I'm taking this to be my direction for the acceleration. ठीक है? If I'll get a negative value for the acceleration, so I'll have to solve the question again by taking the opposite direction. ठीक है? और ये मैं बता चुका था आपको last class में कि how we will proceed then. अच्छा, इधर क्या force होगा सर? इधर tension होगा, and if I'm assuming this body to be going down the incline, so there would be the friction, and this friction will be equal to mu into n. The value of mu is 0.1 multiplied by n. So undoubtedly this n is balanced by this value. And this value, if you solve this, then 520 is 100, and 20 into 4 is 80. So this will be equal to 80. This is the free body diagram for the first body, right? Now we're gonna draw the free body diagram for the second body. Second body placed on this surface, this will be the free body diagram, and this is the angle which is 53 degree. तो फिर से वही सारी बातें सर, mg ऐसे आएगा, तो mg cos 53 ऐसे आएगा, और mg cos 53, the mass of this is 5, तो mg will become equal to 50 cos 53. This angle is 53, right? Cos 53 is 3/5. इधर जो आएगा, that will be mg sin 53. mg sin 53 का मतलब mg sin 53 is 4/5. There will be n this way. ठीक है, this is the direction of n, but we can call it as n dash also. आप पे डिपेंड करता है. दूसरी बात, इसको अगर आप देखो तो ये सरफेस, ये बॉडी इधर एक्सेलरेट कर रही है अप द इंक्लाइन, बिकॉज जो मैंने माना है उसके अकॉर्डिंग दिस बॉडी हैव टू एक्सेलरेट अप द इंक्लाइन. तो इस सरफेस पे जो फ्रिक्शन लगेगा वो लगेगा डाउन द इंक्लाइन. दिस विल बी द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन. इधर लगेगा फ्रिक्शन आपका,
और इधर आपका क्या लगेगा, तो इधर लगेगा टेंशन. दिस विल बी द डायरेक्शन इन विच द टेंशन वुड बी एक्टिंग. दिस इज द डायरेक्शन ऑफ टेंशन. ये आपका टेंशन लगेगा. ओके हर्षित, अगर आपने उल्टा ले लिया है तो नो इशू, आई हैव नो प्रॉब्लम विद दैट, बट आपका जो मेथड है वो सही होना चाहिए. Although you will get the different answer because आपने उल्टा ले लिया है, but method should be correct. अच्छा, ये friction की value अगर मैं लिखूंगा तो कितना होगा? Mu. Mu की value यहाँ पर कितनी है? That is equal to 0.2. और n की value कितनी है? तो अगर आप इसको solve करोगे तो 5 × 30. Sir, please respond to me. I hope free body diagram is clear to everyone. Yes, sir. Yes, sir. Sir, वो आपकी आवाज कट रही है थोड़ी. थोड़ी कट रही है. यार यही तो इशू है. रुक जाओ, रुक जाओ थोड़ी देर, रुक ही जाओ अब. अब शायद डिस्कनेक्ट नहीं होगी मेरी आवाज, ब्रेक नहीं करेगी मेरी आवाज. एनीवेज, तो ये वाला सबको क्लियर हो गया. फ्री बॉडी डायग्राम फॉर दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू ऑल आई गेस. यस सर. ओके सर, तो वंस वी हैव ड्रॉन द फ्री बॉडी डायग्राम फॉर दिस होल सिस्टम, नाउ वी हैव टू राइट द फोर्स इक्वेशन. इन अदर वर्ड्स, वी हैव टू राइट द न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ मोशन फॉर बोथ द बॉडीज. ओके ताहिरा, आई विल मैच योर आंसर्स बिकॉज आई विल ऑल्सो हैव टू सॉल्व टू गेट द फाइनल आंसर. एनीवेज, तो ये वाला ये 5 और ये 20, तो दिस विल बी इक्वल टू 60 एंड आई हैव अस्यूम दिस बॉडी टू बी गोइंग दिस वे. इसका मतलब मैं मान सकता हूं कि 60 माइनस ऑफ ये टी और ये फ्रिक्शन आर इन द सेम डायरेक्शन, तो टी प्लस ऑफ 80 मल्टीप्लाइड बाय 0.1 विल बी 8. 80 मल्टीप्लाइड बाय 0.1 विल बी 8 इज इक्वल टू मास ऑफ दिस बॉडी विच इज 10 मल्टीप्लाइड बाय द एक्सेलरेशन ऑफ दिस बॉडी. So 60 minus of 8 will become equal to 52 minus of t is equal to 10 multiplied by a is my first equation. Similarly, what would be the next equation? I am assuming this block of mass 5 kilogram to be moving up the inclined surface. So this means that t must be greater. So t minus of, if you solve this, so this will become equal to mg sine theta value, right? So 10 into 4, this will be 40. This is 40 and friction is also in this same direction. So this is 6. So this is 6 is equal to how much? This will be equal to 5a. So we can write this as t minus of 46 is equal to 5 multiplied by a is my second equation. After we solve these two equations, we'll get the final answer. Can I erase the free body diagram? If yes, please tell me. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, so I'm erasing this free body diagram to simplify this two equations and to get the values of acceleration and tension. Sir, 8 kyun hua? जानवी, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ फ्रिक्शन ऑन दिस सरफेस? ये वाला जो सरफेस था इस पे फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है? मतलब कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इज 0.1, राइट जानवी? और यहां पर जो n है, दिस n विल बी इक्वल टू mg cos थीटा एंड दिस एंगल इज 37 डिग्री. द मास ऑफ दिस बॉडी इज 10, g इज 10, cos 37 इज 4/5. So if you'll solve this 5 to the 10, this is 8. 8 multiplied by 10 is 80. So friction will be written as equal to mu multiplied by n. That is equal to 0.1 multiplied by 80. That will be equal to 8. Is it correct? Anyways, so we have got the two equations. Now, simply if you'll add the two equation, you will get the result. Dekho, 52 minus of t is equal to 10a and t minus of 46 is equal to 5a. If you'll add the two equations, obviously t will cancel out by t. Okay, t will be cancelled out by t. 52 minus of 46 will be equal to 6 is equal to 15a. So you will get the acceleration. Dekho to kiska answer sahi hai aur kiska answer galat hai? Sahi hai, sir. Yes, sir.
एक मिनट लाइन पे रहना बच्चों, मैं थोड़ी देर में कंटिन्यू करता हूँ, आप इसके आगे टेंशन निकालें। हाँ जी बच्चों, ये अब क्लियर हो गया, सबको समझ में आ गया, कुछ मैंने गलत तो नहीं किया। 2/5 इज माय आंसर, 2/5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और जिससे गलती हुई है वो प्लीज इसको चेक कर लो कि क्यों गलती हुई है। नाउ यू विल पुट द वैल्यू ऑफ 2/5 इन एनी ऑफ द इक्वेशन, यू विल गेट द फाइनल आंसर। तो क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा टी माइनस ऑफ 46 इज इक्वल टू 5 मल्टीप्लाइड बाई 2/5, 5 एंड 5 विल कैंसिल आउट, तो टी विल बी इक्वल टू 48, विदाउट एनी डाउट इट विल बी 48 न्यूटन। ठीक है, चलिए सर। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, यू हैव गॉट द असाइनमेंट, तो ट्राई टू सॉल्व क्वेश्चंस फ्रॉम द असाइनमेंट एज वेल एज फ्रॉम योर बुक्स, व्हिच एवर बुक यू फॉलो। ठीक है, आप उस बुक को भी यूज करें, एनसीईआरटी प्लीज आप सॉल्व करें, एंड व्हाट एवर डाउट यू गेट फ्रॉम एनसीईआरटी और इन एनसीईआरटी आप उस डाउट को क्लियर करवाएं। इफ इट इज नॉट पॉसिबल टू टेक द डाउट इन द रेगुलर क्लास फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे, तो प्लीज टॉक टू द मैनेजमेंट, जिससे आप बात होती होगी ना, कोई तो होगा जिससे आपकी बात होती होगी। ठीक है, उनसे आप बात करिए, दे विल गिव यू सम एडिशनल टाइम फॉर द डाउट। ठीक है, तो उसमें आप अपने डाउट क्लियर करिए, बट बेटा प्लीज प्रैक्टिस करिए, है ना, एनसीईआरटी आप जरूर सॉल्व करिए, दैट इज अ काइंड ऑफ असाइनमेंट फॉर यू फ्रॉम माय साइड। एक तो असाइनमेंट आपको मिल रहा है वो मिलता ही रहेगा, एंड यू हैव एनसीईआरटी विच यू हैव टू सॉल्व। ठीक है, उसमें जो भी डाउट्स आते हैं और जो भी एडिशनल डाउट्स हैं उसके लिए आप प्लीज टॉक टू द मैनेजमेंट, दे विल प्रोवाइड यू सम स्लॉट फॉर योर डाउट डिस्कशन, उसमें हम डाउट डिस्कस कर लेंगे आपके जो भी है। ठीक है, बट ये काम तो तुम कर लो ना, ये बात आप खुद कर लो उन लोगों से। ठीक है सर, ये काम आप कर सकते हो। एनीवेज, मूविंग ऑन, फ्रिक्शन के अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। सर एक क्वेश्चन आपको क्लास 11th के एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि विच ऑफ द टू इज इजियर, और वो क्वेश्चन आपको ऐसे पूछा जाता है कि पुलिंग अ लॉन रोलर और पुशिंग अ लॉन रोलर। आप लोगों ने रोलर देखा है ना, वो लॉन रोलर कह लें, या वो जो आपके क्रिकेट पिच पे जो रोलर चलता है आपने कभी देखा होगा, अगर क्रिकेट मैच देखा हो तो क्रिकेट के पिच पे रोलर चलाते हैं, तो उस रोलर को पुल करना आसान है या पुश करना आसान है, ये क्वेश्चन आपको जनरली एग्जाम में पूछ लिया जाता है, और आप अगर आप अपने बुक्स देखेंगे तो उसमें ये एज अ टॉपिक गिवन होगा जिस पे हम अभी डिस्कशन करेंगे। बट मैं आपको एक बात बता दूं कि इफ यू डोंट हैव रोलर, जो भी हम अभी पढ़ने वाले, ऑल्दो वी विल बी टॉकिंग अबाउट द रोलर, बट इट इज वैलिड फॉर एनी शेप्ड बॉडी, रोलर ही हो ये जरूरी नहीं है, इट इज नॉट नेसेसरी कि रोलर के लिए ही ये कंडीशन लगेगी या फुलफिल होगी, इट इज नॉट नेसेसरी। बात समझ रहे हो आप मेरी, आपका रोलर हो या कुछ और हो, सबके लिए चीज वैलिड है। समझ रहे हैं आप मेरी बात, नहीं आई मेरी बात समझ में? रोलर हो या कोई और सी बॉडी हो, सबके लिए वैलिड है। ऑल्दो वी विल बी प्रूविंग दिस फॉर रोलर, बिकॉज बुक्स में या टॉपिक वाइज ये रोलर होता है। अगर मान लो कि कल को वो रोलर ना कहे और आपसे ये कह ले कि विच प्रोसेस इज इजियर, पुलिंग अ बॉडी इज इजियर और पुशिंग अ बॉडी इज इजियर, उसमें वो रोलर मेंशन नहीं करे और तुम कंफ्यूज हो जाओ कि सर रोलर तो आया ही नहीं, तो रोलर हो या कोई भी जनरल बॉडी हो, द सेम कॉन्सेप्ट विल होल्ड फॉर बोथ द थिंग्स, राइट। तो अब देखो मेरा पॉइंट ये है सर, मेरा पॉइंट ये कि अगर मान लो इफ यू हैव अ लॉन रोलर, तो रोलर को अगर ऐसे देखोगे ना सामने से तो ऐसे ही तो सर्कुलर पोर्शन दिखाई देगा, वैसे तो आपको मालूम होगा कि रोलर इज ऑफ सिलेंड्रिकल शेप, अगर आपने कभी देखा हो तो ऐसा होता है रोलर। बट अगर उसको आप इधर से देख रहे हो, इफ यू आर ऑब्जर्विंग दिस रोलर फ्रॉम दिस साइड, ठीक है, अगर इधर से देख रहे हो तो आपको तो ये सिर्फ ये फेस दिखेगा, तो हम
इतने आर्टिस्ट तो है नहीं कि आपको पूरा रोलर बनाए, तो मैं आप समझिए कि सिर्फ आपका सामने से आप उसका सर्कुलर वाला जो पार्ट है वो फेस है वो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है? यस सर। और मान लीजिए कि ये आपका सरफेस है, दो कंडीशंस हैं, दोनों पे हम इंडिविजुअली बात करेंगे। फर्स्ट आई विल ट्राई टू पुल द रोलर एंड देन आई विल ट्राई टू पुश द रोलर। तो पहले ये पुलिंग का केस है, पुलिंग ऑफ अ लॉन रोलर, पुलिंग अ लॉन रोलर रोलर, ठीक है? पहले हम पुलिंग की बात कर रहे हैं। तो अगर आप इसको पुल करेंगे बेटा, तो यू हैव ऑब्जर्व्ड दैट कि जब भी आप पुल करते हो तो यू डोंट पुल द रोलर हॉरिजॉन्टली, यू पुल द रोलर एट सम एंगल। आपने देखा होगा रोलर जो होता है ना, ये रोलर जो होता है ना, ये जो रोलर होता है विभूति जी, उसमें ना ऐसा कुछ हैंडल लगा हुआ होता है ना, उसी को पकड़ के तो आप, ये ऐसा कुछ हैंडल इसके साथ लगा हुआ होता है, उसी को पकड़ के तो आप या तो रोलर को पुश कर रहे होते हैं या पुल कर रहे होते हैं। आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि ये जो हैंडल लगा होता है जिसको आप पकड़ के रोलर को पुल या पुश करते हो, ऐसा तो नहीं है कि वो एकदम हॉरिजॉन्टल करके पुल कर रहे होते हो, ऐसा करते हो क्या? आप जब भी देखेंगे तो आप उसको कुछ एंगल पे पुल कर रहे होते हैं या पुश कर रहे होते हैं। नहीं यार, ये बात समझ में, ये जो हैंडल है वो आप कुछ एंगल पे रखते हैं, मतलब मान लीजिए कि दिस एंगल इज थीटा। हैव यू अंडरस्टूड दिस और नॉट? आई विल टेल यू व्हाई डू वी कीप दिस एट एन एंगल ऑफ थीटा, वो भी रीजन मैं बताऊंगा लेटर ऑन इसी में। बट कुछ एंगल पे आप पुल या पुश करते हैं, जैसे आपके लगेज बैग्स होते हैं ना, वो जो लगेज बैग्स होते हैं सूटकेस वगैरह जिसमें नीचे व्हील्स लगे हुए होते हैं, उसको जब आप स्टेशन पे या कहीं भी जब आप चल रहे होते हो उसके साथ, तो आप क्या करते हो उसके साथ, उसको आप कुछ एंगल ही पे तो उसके हैंडल को पुल कर रहे होते हो। आई कैन नॉट ड्रॉ द डायग्राम्स, बट आई होप कि आप समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। तो आपने इसको ऐसे पुल किया बाय अप्लाइंग सम फोर्स एफ, तो इस पर इसका मास मान लो एम है, तो इस पर एक फोर्स लग रहा होगा, दैट वुड बी एम जी विदाउट एनी डाउट। आप इस रोलर को चला रहे हो टूवर्ड्स राइट, तो इस पर एक फोर्स लग रहा होगा फ्रिक्शन का टूवर्ड्स लेफ्ट, ऐसे लग रहा होगा। और इस फोर्स के सर दो कंपोनेंट आ रहे होंगे सर, ठीक है? इस फोर्स के दो कंपोनेंट आ रहे होंगे, F cos थीटा एंड दिस इज F sin थीटा। पहली बात तो ये कि इस फोर्स के दो कंपोनेंट्स आ रहे होंगे, वन इज F cos थीटा, द अनदर वन इज F sin थीटा, ठीक है? अब आते हैं दूसरी बात पे सर, कि पहला पॉइंट तो ये समझिए, अच्छा और कोई फोर्स होगा क्या इस पर, कोई बताएगा मुझे और कोई फोर्स है? इज देयर एनी अदर फोर्स एक्टिंग ऑन दिस रोलर, और कोई फोर्स? रोलर एंड दिस सरफेस आर इन कॉन्टेक्ट, बोलो बोलो बोलो। वेरी गुड, नॉर्मल रिएक्शन भी तो होगा क्योंकि दोनों कॉन्टेक्ट में, तो नॉर्मल रिएक्शन भी होगा। इज इट क्लियर टू ऑल? फिर से वही बात है कि सर इन द वर्टिकल डायरेक्शन दिस इज नॉट मूविंग, है ना? रोलर इज नॉट मूविंग इन द वर्टिकल डायरेक्शन। इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि n प्लस ऑफ f sin थीटा इज इक्वल टू mg, तो n इज इक्वल टू mg माइनस ऑफ f sin थीटा। ये इट इज वन ऑफ माय इक्वेशन। इज इट क्लियर टू एवरीवन व्हाई दिस टू आर इक्वल टू ईच अदर? फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लिखूं तो मैं लिख सकता हूं म्यू एन, एंड दिस म्यू एन कैन बी रिटन एज म्यू एम जी माइनस ऑफ एफ साइन थीटा, दिस इज द वैल्यू ऑफ फ्रिक्शन। अब मुझे कौन बताएगा जस्ट टू पुल दिस रोलर, फॉर जस्ट पुलिंग द रोलर, फॉर जस्ट पुलिंग कौन बताएगा कि कौन सा फोर्स किसके बराबर होना चाहिए फॉर जस्ट पुलिंग रोलर हॉरिजॉन्टली? मैं ये भी मेंशन कर देता हूं भाई, हॉरिजॉन्टली पुल होगा, हॉरिजॉन्टली। कौन बताएगा मुझे कि वेरी गुड, तो फॉर जस्ट पुलिंग ये जो फोर्स है जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है, विच इज एफ कॉस थीटा, विच कैन पुल दिस रोलर इन द हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, दैट मस्ट एटलीस्ट बी इक्वल टू। अब जाहिर है कि मैंने आपको ये समझा रखा है कि भाई ये ग्रेटर देन होगा, बट ग्रेटर देन में वो सब मैंने कॉन्सेप्ट समझा रखा है, तो इसलिए आपको अब ये बात आनी चाहिए कि एफ कॉस थीटा मस्ट बी कम at least equal to f. This means that f cos theta must be equal to mu times of mg minus of f sin theta, because the value of the friction is this much. ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर. तो f cos theta can be written as equal to beta mu mg minus of mu f sin theta. इस equation को मैं अगर further simplify करूँ, if I simplify it further, तो आप क्या लिखोगे? f cos theta plus of mu f sin theta is equal to mu mg. तो इन दोनों में से अगर मैं f कॉमन ले लूं, तो डोंट यू थिंक यू विल बी गेटिंग इट एज म्यू एम जी डिवाइडेड बाय cos थीटा प्लस ऑफ म्यू साइन थीटा। इज इट क्लियर टू एवरीवन? यस सर। दिस इज द फोर्स दैट यू नीड टू अप्लाई ऑन द बॉडी टू पुल दिस रोलर विदाउट एनी एक्सेलरेशन। टू जस्ट पुल द रोलर यू नीड दिस मच ऑफ अ फोर्स, ठीक है? इसको नोट करो, उसके बाद आई विल टॉक अबाउट द पुशिंग ऑफ द रोलर।
ये नोट कर लीजिएगा तो बताना मुझे ताकि हम दूसरे वाले केस को डिस्कस कर सकें। ठीक है ठीक है। नो सर। डन सर। ठीक है। अब दूसरा वाला केस क्या है? दूसरा वाला केस है कि हाउ टू पुश अ लॉन रोलर, है ना। अब पुश करना है अगर लॉन रोलर को, ठीक है, तो उस केस में आपको कम से कम व्हाट शुड बी द मिनिमम वैल्यू ऑफ फोर्स दैट यू नीड टू अप्लाई ऑन द रोलर टू मेक इट मूव एट लीस्ट। ठीक है, तो वो वाली कंडीशन अब हम फिर से चेक कर लेते हैं। ये तो हमने पुल वाली कंडीशन चेक करी है, नाउ वी विल चेक द कंडीशन ऑफ पुशिंग द लॉन रोलर। देखिए, मान लीजिए फिर से ये रोलर का वही आपका सिर्फ सर्कुलर पोर्शन आई एम शोइंग यू। यहाँ पर आप पुश करेंगे तो यू विल पुश द रोलर, तो आप फोर्स ऐसे लगाएंगे ना बेटा। अगर कभी आपने किसी को रोलर चलाते हुए देखा होगा तो ऐसे फोर्स लगाया जाता है, ठीक है, कुछ एंगल पे। हैव यू सीन दिस? कोई मुझे बता सकता है कि अगर ये फोर्स मैं एफ लगा रहा हूँ तो कैन यू टेल मी इन विच क्वाड्रेंट दिस फोर्स इज एक्चुअली लाइंग? कौन से क्वाड्रेंट में ये फोर्स दिखाई दे रहा है आपको, फर्स्ट और थर्ड? Third. No, beta. It is in the third quadrant. है ना? Third quadrant. Yes, why it is in the third quadrant? Because its direction is in the third quadrant. तो obviously बात है कि आप third quadrant में जाके force नहीं लगा रहे हो, but आपके force की जो direction है ना, उसको अगर आप extend करोगे तो it is in the third quadrant. Because इसका arrow देखो ना, इसका arrow देखो, the arrow of this force, and because force is a vector quantity, तो this arrow will represent the direction of a force. मतलब यहाँ पर आप F assume करेंगे, ठीक है? The direction of the force will be assumed in the third quadrant. Is it clear? तो इस force को भी अगर हम resolve करें तो we can write it as F cos theta. यहाँ पर हम लिख सकते हैं sir इसका दूसरा वाला component F sin theta. Downward direction में एक और force आएगा sir. What will be that force? तो that force will be equal to mg. That will also be acting here. ऊपर की direction में क्या आएगा? Normal reaction. अब इस case में अगर आप देखो तो F cos theta has a tendency of moving this body. Because vertical direction में तो ये move नहीं करेगा, horizontal में अगर if it will move, then it can move only in the horizontal direction in and in the direction of F cos theta. तो इस केस में आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर जो friction है, that would obviously be acting opposite to that of F cos theta. Because if the roller will move, it will move in the direction of F cos theta. तो आपका जो friction है, वो F cos theta से opposite लगेगा. तो आप देखो, vertical direction में बेटे, can I write N is equal to mg plus of F sin theta? Tell me yes or no. Yes, this is my first equation. So friction ki value will be written as mu n, and that mu n can be written as mu into mg plus of f sin theta. This is the value of your friction. Ab for just pushing the roller horizontally, abhi aapne mujhe khud hi bataya tha, bas wahi concept phir se laga do, just push karne ke liye. F cos theta, at least it should be equal to friction. So F cos theta must at least be equal to mu mg plus of mu m f sin theta. Don't get confused. I have just placed the value of friction here. From here, I have placed the value of friction here. Isko idhar le aao. So F cos theta minus of mu f sin theta is equal to, sir, we can write it as mu mg. Ab isko further solve kar lo, sir. तो आप ये कह सकते हो f कॉमन निकाल लो, तो दिस विल बी cos theta माइनस ऑफ म्यू साइन थीटा इज इक्वल टू म्यू mg. तो f की वैल्यू आप क्या लिखेंगे सर? f विल बी रिटन एज म्यू mg डिवाइडेड बाय cos theta माइनस ऑफ म्यू टाइम्स ऑफ साइन थीटा. ठीक है, दिस इज द वैल्यू ऑफ f. क्लियर? यस सर.
अब इसको नोट कर लो तो फिर मैं कंपैरिजन करता हूं, देन आई विल कंपेयर द टू कि विच ऑफ द टू केस इज इजियर. Done, sir. Okay. Okay, if everyone has done this, so can I raise? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. ठीक है. अब देखो बेटा, दो केसेस हमने देखा है. If you were supposed to pull the lawn roller, you had to apply this much of force, which is mu mg divided by what was that? Cos theta plus mu sin theta. Yes, sir. Okay, this was the force to at least pull your lawn roller for pulling, and the force for just pushing the lawn roller was mu mg upon cos theta minus of mu sin theta. Can you please tell me कि if we compare these two formulas of the forces, ठीक है, तो मुझे बता सकते हो कि कौन से force की value ज़्यादा होगी according to this formula? Which force is greater? Push वाला force greater होगा. क्यों होगा? उसका reason मैं आप लोगों को बता देता हूँ. देखो यहाँ पर denominator में cos theta and sin theta are being added here, right? तो अगर ये add हो रहा है तो इसका मतलब है कि denominator of this case is greater than that of the denominator of the second case. Second case में ये subtract हो रहे हैं, तो इसके denominator को अगर इसके denominator के साथ compare करें तो the denominator of the pulling case is more than that of the denominator of the pushing case. और आप हमेशा याद रखिए, in the case of fraction, denominator increase करेगा तो result decrease करेगा. ठीक है, मतलब अगर ये डिनोमिनेटर 4 है और ये 3 है तो ऑब्वियसली जिसका डिनोमिनेटर ज्यादा होगा उसका रिजल्ट कम होगा. तो ऑब्वियसली बात है कि इसका डिनोमिनेटर ज्यादा है तो इसका जो रिजल्ट आएगा इफ दैट वुड बी लेस देन दैट ऑफ द वैल्यू ऑफ फोर्स रिक्वायर्ड टू पुश द ऑब्जेक्ट एट द सेम एंगल ऑफ थीटा. तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि पुलिंग इज स्लाइटली इजियर. ऑब्वियसली मैं ये नहीं कहता कि पुलिंग बिल्कुल इजियर का ये मतलब नहीं हो गया कि बिल्कुल एकदम आसान हो गया. विथ योर वन फिंगर यू विल बी एबल टू पुल द लॉन रोलर. आई एम नॉट सेइंग दैट. But in comparison to pushing, pulling is easier. Pulling is easier than pushing. और ये हर केस में, अगर कोई और ऑब्जेक्ट होता, then also this formula is valid or this concept is valid. ठीक है? अगर वो roller नहीं हो, कोई भी ऑब्जेक्ट हो. अब एक दूसरे पॉइंट पे मैं आता हूं कि सर, why should I place the handle at an angle of theta? Why cannot I keep the handle horizontally? Are you getting what I'm saying? कि भाई वो जो lawn roller का जो handle है, उसको हम theta angle पे क्यों रखेंगे? हम उसको horizontal क्यों नहीं रखें? आ रही मेरी बात समझ में सर? ये खो गए सब? Yes sir. ठीक है, अब मेरी बात सुनिए. आप अगर friction का value देखें, मतलब normal की, पहले हम normal की value की बात कर लें. In pulling और pushing, what is the value of normal? Can you tell me? In pulling, what is the value of normal? Normal की value. Mg है सिर्फ, Mg minus of F sin theta होगा शायद. Yes sir, how are you? सही? अब देखो, पहली बात तो ये pushing तो वैसे ही it is difficult than pulling. ठीक है? तो मैं pushing की बात नहीं कर रहा, but pulling के case में भी why will I keep my handle at some angle? Why I will not keep my handle horizontal? और why I should not pull the lawn roller horizontally? ये बात मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं. तो देखो, n की वैल्यू mg minus f sin theta है. ये पुलिंग में बेटा, ये अभी करा चुका हूं, ये पुलिंग का केस है ना. पुलिंग में ही हम देख रहे हैं कि भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम एंगल पे क्यों रख रहे हैं. तो आप देखो, एक बात समझो, मुझे एक बात बताओ सर, अगर मान लो कि ये हॉरिजॉन्टल कर दें, आपने जो एंगल देखा है ना, वो एंगल ऐसे है हॉरिजॉन्टल के साथ, अगर मैं फोर्स को हॉरिजॉन्टल कर दूं, इफ एफ इज हॉरिजॉन्टल, अगर मैं फोर्स को हॉरिजॉन्टल कर दूं पूरा का पूरा हॉरिजॉन्टल, तो अगर इफ एफ इज हॉरिजॉन्टल तो थीटा की वैल्यू क्या होगी? जीरो. ऑफ कोर्स इट विल बिकम जीरो, क्योंकि हॉरिजॉन्टल के साथ ही तो एंगल ले रहे हो ना सर.
अगर आप फोर्स को हॉरिजॉन्टल कर दोगे तो थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो एन की वैल्यू mg हो जाएगी. अब मुझे एक बात बताओ कि विच ऑफ द एन इज ग्रेटर, एन इज इक्वल टू mg इज ग्रेटर, आई एम कॉलिंग इट एज एन डैश. मुझे ये बताओ एन डैश ग्रेटर है या एन ग्रेटर है, विच ऑफ द टू इज ग्रेटर? Everyone please understand this. Obviously n dash is greater without any doubt. N dash is greater than n. और आपको मालूम है, आपने ये पढ़ा है कि friction depends on normal reaction. ठीक है, as friction is proportional to n, ठीक है, और n dash greater than n है, तो दूसरे वाले केस में जो friction आएगा वो पहले वाले केस से ज्यादा होगा. मतलब अगर आप horizontally body को pull करते हो so the friction that would be acting on the body would be greater than the friction acting in the case when you are pulling the body at some angle. Pata nahi kya bole sir, samajh hi nahi aaya. Agar aap horizontally body ko pull karoge to friction ki value zyada act karegi body par, aur agar aap kisi angle pe pull karoge to friction ki value kam act karegi us body par. Ab mujhe batao ki friction zyada lagega to aapko nahi lagta ki aapko external force bhi zyada lagana padega? Yes, sir. Yes, sir. If in the case friction increases, then you will have to increase your external force also to pull the same object. तो इसीलिए आप horizontally pull नहीं करते हो, because अगर horizontally मैं pull करूं तो याद रखो pulling is easier than pushing. वो तो एक अलग बात हो गई. But pulling will be most difficult in the case if the body is pulled horizontally. पुलिंग इजियर है पुशिंग से, वो एक अलग बात है, बट पुलिंग का भी सबसे ज्यादा डिफिकल्ट केस क्या आएगा? जब आप बॉडी को हॉरिजॉन्टली पुल करेंगे. पुलिंग सबसे ज्यादा डिफिकल्ट तब होगी जब आप बॉडी को हॉरिजॉन्टली पुल करेंगे. अब अगर आपसे कोई पूछ ले कि भाई तो कैसे पुल करें, कैसे पुल करें, ठीक है सर, आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई इट इज मोर डिफिकल्ट. मुझे एक बात बताइए कि पुलिंग की जब हम बात करें, ये सब जो कहानी मैंने बताया, मुझे एक बात बताइए कि when you are pulling an object, तो there is a friction which is acting opposite to the direction of motion of the body. अगर आप pull भी करोगे तो friction तो लगेगा ना? Yes sir. अब मेरी बात समझिए. अगर आप ये friction, आपकी body इधर जा रही है, तो इस surface पे जो friction लगेगा वो आपके motion के opposite में लगेगा. और ये जो friction है, ये friction ये depend करता है normal reaction पे. समझ गई आप? Yes sir. यहाँ तक? Yes sir. अब एक बात समझिए, अगर मैंने आपसे ये बोला कि भाई ये ऐसे फोर्स लगाया है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये n मिलेगा, ये इधर mg मिलेगा, अभी आपने देखा है ये पूरी चीज को, और वर्टिकल डायरेक्शन में एक f का भी कंपोनेंट मिलेगा, दैट वुड बी f sin थीटा. Yes, ठीक है, और वो क्या मिले, ये होगा क्या n प्लस ऑफ, अभी हम मैंने ये पूरा कराया था, n प्लस ऑफ f sin थीटा इज इक्वल टू mg, तो n इज इक्वल टू mg माइनस ऑफ f sin थीटा. ये n की वैल्यू आएगी तब व्हेन यू आर पुलिंग द ऑब्जेक्ट एट सम एंगल. यस सर. ठीक है, अब आते हैं दूसरी बात पे. इफ थीटा बिकम्स इक्वल टू 0, तो दिस पार्ट विल बी इक्वल टू 0, तो n विल बिकम इक्वल टू mg, और वो कब होगा? व्हेन यू पुल द ऑब्जेक्ट हॉरिजॉन्टली, ऐसे अगर आपने फोर्स ऐसे लगाया. यस सर. इज इट करेक्ट? अब मुझे बताओ व्हिच ऑफ द n इज ग्रेटर. मैं इसको n डैश कह लेता हूँ, जस्ट फॉर मेकिंग द डिफरेंस बिटवीन द टू n. n और n डैश में कंपेयर करो, मुझे ये बताओ व्हिच ऑफ द टू इज ग्रेटर. सो n डैश विल बी ग्रेटर. ऑफ कोर्स n डैश विल बी ग्रेटर. इसका मतलब यहाँ पर अगर मान लो कि फ्रिक्शन इज f डैश और यहाँ पर मान लो फ्रिक्शन इज f, तो एज फ्रिक्शन डिपेंड्स ऑन नॉर्मल रिएक्शन एंड n डैश इज ग्रेटर देन दैट ऑफ n, तो व्हिच ऑफ द टू फ्रिक्शन इज ग्रेटर, f डैश और f? f डैश. F dash, तो obviously F dash is greater than F. इसका मतलब किस में आपको ज़्यादा effort लगाना पड़ेगा against the friction? Second वाले में. Second वाले में जिसमें friction ज़्यादा है, तो उसमें force भी आपको ज़्यादा लगाना पड़ेगा to overcome that friction. तो obviously if you are pulling the object horizontally, तो you will have to apply extra force to pull that object. समझ आई बात? Yes sir. Yes समझ आया. तो that is why this is the most difficult. है ना? ओके. आप समझ गए इशिका? यस सर. ठीक है, और सक्षम ने कुछ पूछा है, मैं जल्दी से उस पे बात कर लूं फिर आगे बढ़ते हैं. सर इज देयर एनी केस लाइक एंगल इज 90? नो, देयर इज नो केस ऑफ एंगल बीइंग 90, बिकॉज इफ यू अप्लाई द फोर्स एट एन एंगल ऑफ 90 डिग्री विद द हॉरिजॉन्टल, तो बॉडी तो कभी भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चलेगी ही नहीं ना भाई. अगर आपने ये फोर्स ऐसे लगा दिया हॉरिजॉन्टली के साथ 90 डिग्री पे ये फोर्स लगा दिया, तो आपकी बॉडी वर्टिकल डायरेक्शन में ऊपर जा सकती है, धरती का सीना
मतलब वो क्या कहते हैं चीर के अंदर जा सकती है धरती के, बट हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो नहीं चल सकती ना, तो दिस इज यूजलेस, ठीक है, फॉर आर डिस्कशन, समझ रहे हैं आप, ये केस नहीं बन सकता, ठीक है। एनीवेज, तो सर दिस इज द कॉन्सेप्ट कि व्हाई द पुलिंग इज इजियर देन पुशिंग। पुशिंग में हॉरिजॉन्टल फायदेमंद नहीं, किसी में भी हॉरिजॉन्टल फायदेमंद नहीं रहेगा। देखो हॉरिजॉन्टल का, हाँ, पुशिंग में क्या आया था, पुशिंग में एन एम जी प्लस ऑफ एफ साइन थीटा आया था ना, हाँ जाहिर है, तो इसमें पुशिंग के केस में हॉरिजॉन्टल फायदेमंद रहेगा अनडाउटेडली, बिल्कुल सही, बिकॉज पुशिंग के केस में अगर थीटा विल बिकम इक्वल टू जीरो तो एफ साइन थीटा विल बिकम इक्वल टू जीरो एंड एन विल बिकम एम जी, और अगर थीटा की वैल्यू जीरो नहीं होती है तो साइन की वैल्यू जीरो नहीं होगी तो एन जो आएगा उन केसेस में दैट विल बी ग्रेटर देन एम जी। तो ऑब्वियसली अगर आप पुश कर रहे हो तो यू बेसिकली ट्राई टू पुश कंप्लीटली हॉरिजॉन्टली, इसीलिए आप लॉन रोलर को आप देखो कभी, अगर आप देखोगे तो, या कोई भी इंसान जो किसी भी चीज को पुश कर रहा होता है तो आप उसको देखोगे कि वो फोर्स हॉरिजॉन्टली लगाता है, ऑल्दो उसको फिजिक्स आती हो या नहीं आती हो, दो चार लोग खड़े होकर जब किसी चीज को पुश कर रहे होते हैं तो वो फोर्स हॉरिजॉन्टली लगाते हैं, देखा है कभी? Yes, sir. या अगर आपने ये नहीं देखा है तो आप ये भी देख सकते हो, लॉन रोलर या जो वो घास काटने वाली मशीन होती है ग्रास कटर है ना, उसको भी अगर आप देखोगे तो बंदा कुछ एंगल पे ही उसको पुश करने के लिए ट्राई करता है क्योंकि वो कंफर्टेबल पोजीशन है ना, क्योंकि खड़े रह के आप कुछ एंगल पे हैंडल पकड़ के पुश कर सकते हो, बट जब वो पुश नहीं होती ना तो वो बंदा धीरे धीरे देखोगे कि वो उस हैंडल को हॉरिजॉन्टल करने लग जाता है, कभी देखना अगर किसी ग्रास काटने वाले को आपने देखा हो, ठीक है, तो when he cuts the grass with the help of that machine which is called as grass cutter, तो he uses that concept, although he doesn't know physics but still वो practically उसको ये चीज़ें पता है, नहीं आ रही बात समझ में? खैर, practically तो मैं I cannot bring the grass cutter for you right now, तो I think सबको मेरी बात समझ में आ गई है, तो can we proceed now? Okay, तो we have discussed this which is called as what? Which is called as pushing a lawn roller or pulling a lawn roller, which one of the two is easier? तो ये सब हम बात कर चुके हैं, friction पे हम बात कर चुके हैं। इसके बाद जो concept आता है वो friction का फिर से concept आएगा when we will be talking about the dynamics of circular motion. But बेटा before I discuss the concept of dynamics of circular motion, उससे पहले मैं वो चीज आपको clear करा देना चाहता हूँ या वो topic पे discussion कर लेना चाहता हूँ जो topic हमारा छूट गया था in the case of Newton's laws of motion. और उस टॉपिक का क्या नाम है, तो लिखिए टॉपिक का नाम स्यूडो फोर्स, बिकॉज ये सर्कुलर मोशन में भी ये कॉन्सेप्ट यूज होगा, ठीक है, और बहुत सारे क्वेश्चंस में भी ये कॉन्सेप्ट यूज होता है, तो इसलिए आप लिखिए टॉपिक का नाम स्यूडो फोर्स। स्यूडो में स्पेलिंग में पी है सर, और आप में से आई थिंक मोस्ट ऑफ यू हैव बायोलॉजी, राइट? यस सर, यस सर। तो मोस्ट ऑफ यू बिकॉज हैव बायो एज योर सब्जेक्ट, तो यू बी अवेयर ऑफ दिस टर्म विच इज कॉल्ड एज स्यूडो, है ना, अमीबा, स्यूडोपोडिया, ठीक है। स्यूडो मींस ऑब्वियसली स्यूडो मींस फॉल्स, तो स्यूडो वर्ड इज ऑलवेज यूज्ड इन अ प्लेस वेयर वी टॉक अबाउट सम अनरियलिस्टिक थिंग व्हिच इज नॉट ट्रू, तो फिजिक्स में भी स्यूडो हैज द सेम मीनिंग, स्यूडो मींस फॉल्स व्हिच इज नॉट रियल, नॉन एग्जिस्टिंग, ठीक है। तो स्यूडो फोर्स मींस अ फोर्स व्हिच इज नॉन रियल फोर्स, व्हिच इज नॉट एक्टिंग ऑन द बॉडी रियली, ठीक है, इट इज अ फॉल्स फोर्स विच वी अज्यूम। तो पहले यू ट्राई टू अंडरस्टैंड द होल सिचुएशन, देन आई विल टेल यू हाउ टू अप्लाई द स्यूडो फोर्स, बट फॉर बिफोर दैट आई एम ट्राइंग टू टेल मेक यू अंडरस्टैंड द होल कॉन्सेप्ट ऑफ स्यूडो फोर्स बाय एन एग्जाम्पल, तो ट्राई टू अंडरस्टैंड द एग्जाम्पल दैट आई वुड बी टेकिंग राइट नाउ, उसके बाद उस एग्जाम्पल को आप समझ लो, फिर उसके बाद तो स्यूडो फोर्स समझ आ ही जाएगा कि फिर लगाना कैसे क्या करना है। तो इस एग्जाम्पल को समझने के लिए सर मैं एक सिचुएशन आपके लिए क्रिएट कर रहा हूं, एक एग्जाम्पल क्रिएट कर रहा हूं, ध्यान से देखो। मान लो सर देयर इज अ ब्लॉक व्हिच इज केप्ट ऑन दिस सरफेस एंड दिस ब्लॉक विद रिस्पेक्ट टू द सरफेस इज एट रेस्ट, मतलब ये ब्लॉक फिक्स्ड है, ऐसा मान लो कि ये ब्लॉक फिक्स्ड है, सरफेस पे चिपका हुआ है, फेविकॉल का जोड़ है भाई, है ना, तो ये चिपका हुआ है और एक ऑब्जर्वर है जो यहां पर है ऐसे, इस ऑब्जर्वर का नाम है ए, दूसरा ऑब्जर्वर है हु इज ऑन अ ट्रॉली,
ठीक है, हु इज स्टैंडिंग ऑन अ ट्रॉली एंड दिस ट्रॉली इज गोइंग इन दिस डायरेक्शन विथ सम वेलोसिटी एंड दैट वेलोसिटी इज कॉन्स्टेंट फॉर द ट्रॉली और द पर्सन इज स्टैंडिंग ऑन द ट्रॉली. और उसके बाद एक और है ऑब्जर्वर, वो भी एक ट्रॉली पे है एंड दिस ट्रॉली इज नॉट ओनली मूविंग बट इट इज एक्सेलरेटिंग. ठीक है, ये एक कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन से ये ट्रॉली एक्सेलरेट कर रहा है इस डायरेक्शन में. इसका नाम है बी इस ऑब्जर्वर का, इस ऑब्जर्वर का नाम है सी. अब हम स्टेट ऑफ मोशन ऑफ द ब्लॉक को ऑब्जर्व करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू ऑल द थ्री ऑब्जर्वर्स. मतलब हम क्या डिस्कस करेंगे सर, ये स्टेट ऑफ मोशन ऑफ ब्लॉक को डिस्कस करेंगे और किसके रिस्पेक्ट में डिस्कस करेंगे सर, तो हम ये डिस्कस करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू ऑल दीज थ्री ऑब्जर्वर्स. हम डिस्कस करेंगे ये विथ रिस्पेक्ट टू ऑल दीज थ्री ऑब्जर्वर्स. अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा सर, अगर मैं विथ रिस्पेक्ट टू ए बात करूं, मतलब हम किसके स्टेट को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ब्लॉक के, और किसके रिस्पेक्ट में पहले, विथ रिस्पेक्ट टू ए. ए जहां से खड़े होके देख रहा है, ए क्या कहेगा कि ये ब्लॉक रेस्ट में है या मोशन में है? व्हाट वुड ए से अबाउट द स्टेट ऑफ मोशन ऑफ द ब्लॉक? क्या कहेगा वो? रेस्ट में, विदाउट एनी डाउट. ए के लिए ब्लॉक रेस्ट में, कोई इसमें कंफ्यूजन वाली बात नहीं. इसने बोला, हमने माना, हमें भी अच्छा लगा, बहुत बढ़िया सर, बहुत सुंदर, बहुत मजा आया, वाह रे वाह. इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि ए जहां से इस ब्लॉक को ऑब्जर्व कर रहा है, वहां से अगर हम देखें तो हमें एक बात समझ में आ रही है कि एज इफिनिट इज इक्वल टू जीरो, ए इज ऑल्सो इक्वल टू जीरो, बॉडी इज एट रेस्ट, कोई मोशन वोशन नहीं है, एक्सेलरेशन नहीं है, फोर्स जीरो है तो एक्सेलरेशन नहीं है. इसका मतलब है कि न्यूटन्स ऑब्वियसली सेकेंड लॉ. आप क्वेश्चन ये पूछ सकते हो सर, सेकंड लॉ ही की क्यों बात कर रहे हो? बिकॉज सेकंड लॉ का मतलब है कि अगर सेकंड लॉ एप्लीकेबल है तो बाकी दोनों लॉज भी एप्लीकेबल है. और हमने ये प्रूफ भी किया था, वी हैव ऑलरेडी प्रूव्ड दिस कि सेकंड लॉ कंटेन्स फर्स्ट एज वेल एज थर्ड लॉ, तो इट इज कॉल्ड एज रियल लॉ. तो न्यूटन सेकंड लॉ इज वैलिड. तो ये जो ऑब्जर्वर है, इसके लिए न्यूटन का सेकंड लॉ वैलिड है. इसमें कोई इशू नहीं है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. न्यूटन का हम बिल्कुल लॉ लगा सकते हैं और न्यूटन साहब का लॉ लगा सकते हैं और ये ऑब्जर्वर ए के रिस्पेक्ट में न्यूटन की सारी बातें सही हैं, हमें कोई मसला नहीं है. ठीक है, अच्छा अब आते हैं, लेट्स टॉक अबाउट या लेट्स टॉक विथ रिस्पेक्ट टू द ऑब्जर्वर बी. बी के रिस्पेक्ट में आप क्या कहेंगे, व्हाट द बी हैज टू से अबाउट द स्टेट ऑफ मोशन? क्या कहेगा बी? अगर वो खुद चल रहा है तो उसको ये ब्लॉक रेस्ट में नजर आएगा या मोशन में नजर आएगा? व्हाट वुड बी क्लेम अबाउट द ब्लॉक? मोशन, ऑब्वियसली मोशन. भाई अगर ये बात बहुत ऑब्वियस है ना कि अगर आप यू आर सिटिंग इन अ ट्रेन और यू आर सिटिंग इन अ कार, ठीक है, विच इज रनिंग ऑन द ट्रैक और विच इज रनिंग ऑन द रोड, तो आपको ऐसा लगता है कि यू आर नॉट गोइंग एनीवेयर. द होल of the world outside the train is going in opposite way. यही तो लगता है आपको कि अगर आप ट्रेन के अंदर बैठे हो तो आपको लगता है कि आप नहीं चल रहे, बाकी जो बाहर की पूरी दुनिया है वो आपके ऑपोजिट दिशा में जा रही है. मतलब अगर ट्रेन आगे जा रही है तो पूरी दुनिया आपको पीछे जाती हुई नजर आएगी, ऐसा कुछ दिखाई देता है. इसका मतलब है कि when you are in the state of motion and when you observe some other object from that frame, तो आपके लिए वो जो दूसरा ऑब्जेक्ट है दैट अपीयर्स टू बी इन मोशन व्हाइल यू अपीयर टू बी एट रेस्ट फॉर योरसेल्फ. ठीक है, इसका मतलब है अगर मैं ऑब्जर्वर बी के लिए बात करूं तो फॉर ऑब्जर्वर बी दिस ब्लॉक विल बी मूविंग इन अ ऑपोजिट डायरेक्शन. मतलब बी के लिए अगर मैं बात करूं तो बी कहेगा कि साहब मेरे लिए ये ब्लॉक इस डायरेक्शन में जा रहा है विद द सेम वेलोसिटी विद विच दिस ऑब्जर्वर बी इज मूविंग. इज इट क्लियर? टेल मी यस और नो. यस सर. वेलोसिटी तो सेम नजर आती है ना. अब अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट इज द फोर्स ऑन द ब्लॉक, तो ऑब्जर्वर बी भी यही कहेगा कि सर देयर इज नो सच फोर्स एक्टिंग ऑन द ब्लॉक. भाई कोई उसको पुश या पुल तो नहीं कर रहा है, तो ये कहेगा सर फोर्स तो जीरो है, सर फोर्स जीरो है. अच्छा, ये वेलोसिटी जो ये ऑब्जर्वर ऑब्जर्व करेगा फॉर द ब्लॉक, दैट वेलोसिटी विल बी कॉन्स्टेंट बिकॉज ऑब्जर्वर खुद, ऑब्जर्वर इज गोइंग विथ अ कॉन्स्टेंट वेलोसिटी, तो द ऑब्जेक्ट दैट ही विल ऑब्जर्व टू बी मूविंग that will also move with the constant velocity for the observer B. मेरी बात सबको समझ में आई? अगर मैं 10 meter per second की constant velocity से चल रहा हूं तो मेरे लिए सारी दुनिया 10 meter per second की velocity से चल रही होगी in opposite way.
तो f is equal to zero, तो v is constant, hence acceleration is still equal to zero. अब मुझे बताओ कि Newton's law is valid or not? Yes, sir. Is this violating the Newton's second law or Newton's second law is valid for b also? It is valid भाई, इसके लिए भी तो valid है ना? क्योंकि देखो न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या कहता है कि अगर आपका फोर्स एक्टिंग ऑन द बॉडी जीरो तो या तो बॉडी रेस्ट में होगी सर या बॉडी मूव करेगी विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी, मतलब बॉडी में एक्सेलरेशन नहीं हो सकता अगर बॉडी पे कोई फोर्स नहीं है तो बॉडी का एक्सेलरेशन भी नहीं होगा, यही तो है ना न्यूटन का सेकेंड लॉ. यस सर, दिस इज द ओनली कॉन्सेप्ट ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ. तो ऑल्दो ऑब्जर्वर बी को ये ब्लॉक अपीयर्स टू बी मूविंग but acceleration is still zero for the observer b, तो इसका मतलब है सर कि observer b के लिए भी ये Newton's law valid है, because as there is no external force, there is no acceleration. Body can either be at rest or motion, doesn't matter. But अगर force zero है, तो acceleration का zero होना जरूरी है. यही तो second law कहता है ना? Yes sir. सबको clear है यहाँ तक? Yes, sir. Okay. So now we move to the last case, that is with respect to C. अब ध्यान से सुनिएगा. ये खुद एक्सेलरेट कर रहा है तो ये क्या बोलेगा ब्लॉक के बारे में? What he has to say about the block or state of motion of the block? What would C claim about the state of motion of the block? हाँ, कोई कुछ कह रहा है, बोलो. The block is moving with constant acceleration. ऐसा वो claim करेगा. Very good. Obviously, ये सबको समझ में है क्यों C ऐसा claim करेगा? Because he himself is moving with a constant acceleration. तो ये claim करेगा कि साहब मेरे लिए तो block is accelerating. भाई अगर आप अगर आप किसी ऐसे body के अंदर बैठे हो जो खुद rest में है, तो आपको बाकी पूरी दुनिया भी rest में नजर आ रही होगी या कोई motion में नजर आ रहा होगा. बट अगर आप किसी ऐसे बॉडी में बैठे हो जो खुद मोशन में है, तो आपको ऐसा लगेगा कि आप रेस्ट में है और आप बाकी दुनिया मोशन में है और आप खुद रेस्ट में है. भाई पागल को पूरी दुनिया पागल नजर आती है, वो खुद को अच्छा मानता है, बाकी पूरी दुनिया को पागल मानता है. यही तो सिंपल कहानी है ना जीवन की. यस सर, यस सर. ठीक है. और सी सी जो है वो खुद जानवी. सर एक बार ये तीनों फिर से बता दीजिए, मुझे क्लियर नहीं हुआ. जानवी प्लीज, ये बातें ना बिल्कुल एट द एंड कहते हो, जैसे पहला वाला केस समझाया था तो उसी में दोबारा पूछ लेते ना बेटा, फिर ये होता है कि फिर वो पूरा हो जाता है. खैर एनीवेज मैं बता रहा हूँ. जानवी मुझे ये बताओ, ए इज एट रेस्ट और ही इज इन मोशन, ये बताओ. जानवी बोलो बेटा. रेस्ट में, तो बेटा ये ब्लॉक भी फिक्स्ड है, इसका मतलब ब्लॉक इज ऑल्सो एट रेस्ट. तो ए क्या कहेगा कि भाई मेरे लिए ब्लॉक इज नॉट चेंजिंग पोजीशन, तो ए विल क्लेम दैट कि दिस ब्लॉक इज एट रेस्ट. ठीक है. अब हम न्यूटन्स लॉ को ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो हमें मालूम है कि देयर इज नो फोर्स एक्टिंग ऑन दिस ब्लॉक, फोर्स इज इक्वल टू जीरो, तो इसका मतलब है कि एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी शुड बी जीरो एंड इट इज जीरो बिकॉज बॉडी इज एट रेस्ट, मींस ब्लॉक इज एट रेस्ट और ब्लॉक पे कोई फोर्स नहीं लग रहा है. तो ब्लॉक पे कोई फोर्स नहीं लग रहा है तो एक्सेलरेशन भी नहीं है, और यही न्यूटन्स लॉ कहता है और ये बात प्रूफ हो रही है. तो इसका मतलब है कि फॉर ए, फॉर ऑब्जर्वर ए, न्यूटन्स लॉ इज वैलिड. अब जब मैं बी के रेस्पेक्ट में बात करता हूं, तो बी के रेस्पेक्ट में ऑल्दो दिस ब्लॉक अपीयर्स टू बी मूविंग, और अभी मैंने दो तीन बार ये एग्जाम्पल लिया है कि वेन यू सिट इन साइड अ मूविंग ट्रेन. जानवी कभी हैव यू ट्रेवल्ड? Okay, you have already traveled in train, right? So if you have traveled in train, so you must have seen that if you sit inside the train, you will feel that you are at rest, but the whole world outside the train is moving or going in opposite way with the same velocity. Have you seen that? Have you observed that ever in your life? Yes. So because this B, observer B, is moving with a constant velocity of V, for this observer, this block will appear to be moving in opposite direction with the same velocity v, right? And because the observer himself is moving with a constant velocity,
So for this observer, block will also have a constant velocity. In other words, the acceleration of the block would be zero. Acceleration of the block would be zero. So yes, block, although it is moving, but there is no external force as such. कोई external force तो नहीं लिया है ना मैंने इस block पे. So because there is no external force, still the acceleration is zero and Newton's law is valid because block is moving with a constant velocity. The acceleration of the block is zero means the force is zero, hence the acceleration is zero, and hence I have no issue with the Newton's second law, and I can simply say that yes, Newton's second law is still valid for B. Is it clear, Janvi? Tell me yes or no. Okay, tell me the third one by yourself. Mujhe batao, what C will claim about the block? What C has to claim about the state of motion of the block? Observer C is going with an acceleration A. What he will claim? Obviously, he will observe the block to be going in opposite way with the same acceleration. अब मैं आपसे जानवी ये पूछूं कि what is the force acting on the block? What is the value of the force? Can you see any of the force acting on the block which is accelerating this block? Of course, no. है ना, मतलब यहाँ पर कोई force तो नहीं है. ये बात वैसे ही है कि मान लो अगर आप train के अंदर बैठे हो and your train is accelerating. So for you, train will not be accelerating. The whole outside world would be accelerating in the opposite direction. मतलब आपको ऐसा लगेगा कि the tree outside is going with the same acceleration. अब अगर मैं आपसे ऐसा सवाल पूछ लूँ कि भाई बाहर जो पेड़ है, जो आपको accelerate होता हुआ दिखाई दे रहा है train के अंदर बैठ के, तो उस पे कोई force तो होना चाहिए ना? क्योंकि Newton's second law simply says कि if there will be force, there will be an acceleration. तो अगर मैं आपको पूछ लूं कि भाई तुम तो ये कह रहे हो कि तुम्हारे लिए ट्री इज एक्सेलरेटिंग, तो भाई कैन यू जस्टिफाई द कॉज फॉर दैट एक्सेलरेशन कि भाई कौन सा फोर्स है जो उस ट्री को एक्सेलरेट करा रहा है? तो द आंसर इज नो, आई कैन नॉट जस्टिफाई बिकॉज देयर इज नो सच फोर्स एक्टिंग ऑन दैट ट्री. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? मतलब फोर्स इज जीरो बट एक्सेलरेशन इज नॉन जीरो इन दिस केस. अब यहां प्रॉब्लम आ गई. जैसे ही ऐसा हुआ तो मैं ये कह सकता हूं कि न्यूटन्स सेकेंड लॉ इज नॉट वैलिड नाउ. इसका मतलब ऑब्जर्वर सी एक ऐसा ऑब्जर्वर है फॉर हिम फॉर विच दिस न्यूटन्स सेकेंड लॉ इज नॉट वैलिड. बात समझ में आई यहां तक? मुझे ये बताइए सर, Have you understood till here or not? Yes, sir. है ना, मतलब आप जस्टिफाई नहीं कर पा रहे कि भाई ठीक है आपको लग तो रहा है कि वो एक्सेलरेट कर रहा है, बट व्हाट इज द कॉज फॉर दैट एक्सेलरेशन? एंड एज लॉन्ग एज यू विल नॉट बी एबल टू जस्टिफाई, न्यूटन्स लॉ विल नॉट बी वैलिड फॉर यू. ठीक है, इसका मतलब है कि पहली बात तो ये समझ लो, ईमानदारी की बात यह है कि न्यूटन्स टू एम ए वो हर जगह वैलिड है ही नहीं. पहली बात, इट इज नॉट ऑलवेज करेक्ट. It has limitation. और ये correct कब होता है? कि either you are sitting in a body which is itself at rest and you are observing another body, तो फिर ये Newton का second law valid होगा जो पहला case मैंने लिया है. या फिर आप किसी ऐसे body पर हो which is itself going with a constant velocity, तो Newton का second law valid होगा. But the moment you will be sitting inside a body which is itself accelerating, so for you Newton's law will not be valid. This is the limitation of Newton's law. It is not valid for accelerated frames. Are you getting what I'm saying? Or you can say it is not valid for accelerated observers. Sir, सबको मेरी बात समझ में आई कि अगर आप किसी ऐसी बॉडी में बैठे हो, या किसी बॉडी को मैं यहाँ पर फ्रेम कह रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल ट्रेन, तो ट्रेन विल बी कॉल्ड एज फ्रेम ऑफ रेफरेंस. एक ऐसे टर्म यूज करते हैं फिजिक्स में, तो इसको मैं फ्रेम कह रहा हूं. फ्रेम का मतलब फोटो फ्रेम नहीं है यहां पर, फ्रेम का मतलब है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, व्हिच इज द कॉम्बिनेशन ऑफ एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स जो हम इमेजिन करते हैं. नहीं आ रही बात समझ? जैसे इस ऑब्जर्वर के लिए हम एक एक्सिस कोऑर्डिनेट्स इमेजिन कर सकते हैं, एक्स वाई एंड जेड. ये जो कॉम्बिनेशन है ना, ये तीन कोऑर्डिनेट एक्सिस का, इसको हम रेफरेंस फ्रेम कहते हैं. हाँ ना, तो बोल दो पहले, यहाँ तक समझ आया या नहीं आया ये बताओ. यस सर. यस सर. अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा कि ये ए और बी, ये जो दोनों ऑब्जर्वर हैं फॉर व्हिच दिस न्यूटन्स लॉ इज वैलिड, ये दोनों ऑब्जर्वर इज कॉल्ड एज इनर्शियल ऑब्जर्वर. इसको हम कहते हैं इनर्शियल ऑब्जर्वर. और इसके साथ अगर हम ऐसी तीन कोऑर्डिनेट एक्सिस अटैच कर दें, ठीक है, जिसको हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहते हैं,
तो इस फ्रेम को हम कहेंगे इनर्शियल फ्रेम. वेयर एज ये जो थर्ड वाला ऑब्जर्वर है दैट इज सी फॉर विच दिस न्यूटन्स लॉ इज नॉट वैलिड, इसको हम कहते हैं नॉन इनर्शियल ऑब्जर्वर. नॉन इनर्शियल ऑब्जर्वर. जीवन में एक बात याद रखो कि जो एक्सेलरेटेड ऑब्जर्वर है, अभी फिलहाल के लिए तो मेरे काम चल जाएगा वैसे तो, कि जो भी एक्सेलरेटेड ऑब्जर्वर है, एक्सेलरेटेड ऑब्जर्वर वो नॉन इनर्शियल होते हैं. जो भी एक्सेलरेटेड ऑब्जर्वर है वो नॉन इनर्शियल होते हैं. जो एक्सेलरेटेड बॉडी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, जिसको तुम देख रहे हो उसकी बात नहीं हो रही है, बात हो रही है ऑब्जर्वर की कि देख कौन रहा है. जो देख रहा है उसको हम इनर्शियल या नॉन इनर्शियल की कैटेगरी में डाल रहे हैं. अब ये मत कह दीजिएगा कि हम एक एक्सेलरेटिंग बॉडी को हम देख रहे हैं तो क्या उस बॉडी को हम देखेंगे तो क्या उस पर न्यूटन्स लॉ वैलिड नहीं होगा. ऐसा मैंने नहीं बोला, ये बात ध्यान से सुन लो. मैंने बोला कि अगर ऑब्जर्वर ऐसा है जो खुद एक्सेलरेट कर रहा है तो उसके लिए न्यूटन्स लॉ वैलिड नहीं होगा. चाहे हम ऐसी बॉडी को देखें जो रेस्ट में है या मोशन में, दोनों के लिए वो न्यूटन्स लॉ वैलिड नहीं हो पाएगा उस ऑब्जर्वर के लिए जो खुद रेस्ट एक्सेलरेशन में. पहले ये एग्जांपल नोट करो तो इस पर और कहानी मैं सुनाता हूं. यहां तक आप नोट करो, या इस एग्जांपल को एज इट इज नोट कर लो ताकि जब आप रिवाइज करो ना तो आपको सारी बातें याद आती रहे. सर हम ये तीन कोऑर्डिनेट्स इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में नहीं बना सकते हैं. किसी के लिए भी बना सकते हैं. इट इज अ जनरल टर्म. ये जो रेफरेंस फ्रेम है ना बेटा, वो जनरल टर्म है. यू कैन ड्रॉ इट विद एनी ऑब्जर्वर. दीज कोऑर्डिनेट एक्सिस कैन बी ड्रॉन फॉर एनी ऑब्जर्वर. So, उसके लिए ये रिक्वायरमेंट नहीं है कि वो इनर्शियल हो या नॉन इनर्शियल हो. दे ऑब्जर्वर कैन बी एनी ऑब्जर्वर. और सर ये हमेशा ट्रू होगी कि जो भी बॉडी एक्सेलरेशन में होगी वो नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में होगी? आपके लिए तो हमेशा ट्रू ही होगा. तो यू डोंट नीड टू थिंक इट अदरवाइज. आपके लिए हमेशा ये ट्रू है. ये बेसिकली ऐसा जो ताहरा हमें लगता है ना कि हम चलते हैं तो हमारे साथ लगता है कि मून भी चल रहा है, वो एक्चुअली में वो रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट है और उसमें बड़ी सारी चीजें एटमॉस्फेयर वगैरह. तो अभी तो हम क्योंकि बेसिकली ऐसा एक पॉइंट आप ऐसे याद रख सकते हो फिलहाल के लिए, तुम्हारे अभी समझ में आ जाएगा शायद. एक बात याद रखो कि जब भी अर्थ घूमता है ना बेटा, तो आप समझ एक बात समझिए कि अर्थ अगर घूमता है तो सिर्फ अर्थ नहीं घूमता है. बाकी लोग नोट करते हैं भाई ये ताहिरा का क्वेश्चन है कि सर जब हम चलते हैं तो हमारे लिए मून भी चल रहा होता है, हमारे साथ साथ मून चलता हुआ दिखाई देता है. आप एक बात याद रखो कि जब हम घूमते मतलब अर्थ घूमता है तो अर्थ सिर्फ नहीं घूमता, द होल ऑफ द एटमोस्फेयर रोटेट्स विद द अर्थ. अर्थ अकेला नहीं घूम रहा होता, पूरा एटमोस्फेयर घूमता है उसके साथ साथ. और आपको मालूम है कि अर्थ इज कंटिन्यूअसली रोटेटिंग अबाउट इट्स ओन एक्सिस. इसका मतलब है कि एट एवरी टाइम द मून इज ऑल्सो रोटेटिंग विद द अर्थ. ठीक है, तो जो आप चलते हो ना तो आपको चलते हुए में इसलिए मून चलता हुआ दिखाई देता है कि बिकॉज यू हैव सम रिलेटिव वेलोसिटी. देखो अगर आप अर्थ पे चुपचाप खड़े हो और मून भी उसी वेलोसिटी से घूम रहा है तो आपको लगेगा मून रेस्ट में. अरे नहीं आया. ये बात ऐसी है कि ट्रेन में एक सीट पे तुम बैठे हुए हो और सामने वाली सीट पे दूसरा बंदा बैठा हुआ है, तो मेरे को एक बात बताओ, सामने वाला बंदा आपको रेस्ट में दिखाई देगा या मोशन में दिखाई देगा? रेस्ट पे. रेस्ट में क्योंकि आप दोनों ही उसी ट्रेन के अंदर बैठे हो और दोनों सेम वेलोसिटी से उसी दिशा में जा रहे हो, तो एक आपके लिए रेस्ट में होगा और उसके लिए आप रेस्ट में होंगे. बट अगर आप उस सोचो कि उसी ट्रेन में अगर आप अंदर चलने लगो, आप अपनी सीट से उठ के कहीं गेट की तरफ जाने लगो, तो फिर आप दूसरे वाले बंदे को रेस्ट में दिखाई दे रही होंगी या मोशन में? मोशन में बिकॉज यू नाउ हैव द रिलेटिव वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू द ऑब्जर्वर विच इज नॉट जीरो. ठीक, अब वो जीरो नहीं है वो वेलोसिटी. इसीलिए ऐसा होता है कि जब आप भी रेस्ट में हैं और मून भी है, मून मतलब आप दोनों, आपको ऐसा लग रहा है कि आप रेस्ट में हैं बट आप रेस्ट में है नहीं, आप भी अर्थ के साथ साथ घूम रहे हैं, उसी वेलोसिटी से घूम रहे हैं जितनी वेलोसिटी से मून घूम रहा है. तो इसलिए आप दोनों को एक दूसरा रेस्ट में दिखाई देगा. बट द मोमेंट कि आप भी अपनी कुछ वेलोसिटी
प्रोड्यूस कर लेते हो या आप भी चलने लग जाते हो, तो फिर एक रिलेटिव वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी का डिफरेंस आ जाएगा ना बिटवीन योर वेलोसिटी एंड द मून्स वेलोसिटी, तो इसलिए उस इंस्टेंट पे आपको मून चलता हुआ दिखाई देने लग जाता है। नहीं आया? आ गया सर। ठीक, तो ये डायग्राम नोट कर लिया सबने, इसी पे चर्चा होनी है। अब देखो, आई हैव नो इशू विद द इनर्शियल फ्रेम और इनर्शियल ऑब्जर्वर बिकॉज न्यूटन्स लॉज आर बीइंग वैलिड इन दैट केस और इन दैट फ्रेम, तो उसमें कोई इशू नहीं है। मुझे इशू वहां पर है जहां पर न्यूटन्स लॉ वैलिड नहीं है। देखो बेटा, हमारी ऐसी आदत पड़ चुकी है कि हम चाहते हैं, ये बेसिकली हमारी चाहत है, अगर हम नहीं भी चाहें तो भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। समझना मेरी बात, जो मैं कहना चाह रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन को स्यूडो फोर्स लगा के ही सॉल्व करेंगे तो सॉल्व होगा, ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। आप चाहो तो बिना स्यूडो फोर्स लगाए न्यूटन्स लॉ को गलत साबित करते हुए भी आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, बट आसान ये रहता है, तो इसलिए आपको ये कॉन्सेप्ट सिखाया जाता है। अब देखिए, मैं उस सिर्फ उस ऑब्जर्वर की बात कर रहा हूँ जो ऑब्जर्वर नंबर सी था, हु वॉज एक्सेलरेटिंग, ठीक है, ही वॉज एक्सेलरेटिंग दिस वे, और ये हमारे लिए कैसा ऑब्जर्वर हो गया, नॉन इनर्शियल। नॉन इनर्शियल क्यों? क्योंकि ये ऐसा ऑब्जर्वर है जिसके लिए न्यूटन्स लॉ वैलिड नहीं है, या ये ऐसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस में है जिसके लिए न्यूटन्स लॉज वैलिड नहीं है, तो इसके लिए जो हमारी बॉडी है इस डायरेक्शन में जाती हुई दिखाई दे रही है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ ए, ऑल्दो देयर इज नो फोर्स, एफ नेट इज इक्वल टू जीरो है, फिर भी आपका एक्सेलरेशन है। तो बेटा न्यूटन्स लॉ वैलिड क्यों नहीं है यहां पर? क्योंकि बिना फोर्स के एक्सेलरेशन है, समझ रहे हो सर? न्यूटन्स लॉ क्यों नहीं वैलिड है इस ऑब्जर्वर के लिए? न्यूटन्स लॉ क्यों नहीं वैलिड है? बिना फोर्स के एक्सेलरेशन देख रहा है ना वो, यही तो हो रहा है ना बेटा? हाँ ना, तो बोल दोस्त। ये बिना फोर्स के एक्सेलरेशन ऑब्जर्व कर रहा है, दैट इज व्हाई न्यूटन्स लॉ इज नॉट वैलिड फॉर दिस ऑब्जर्वर। तो बच्चे, अगर हम इस एक्सेलरेशन का एक कॉज ले आए, इफ वी ब्रिंग सम कॉज फॉर दिस एक्सेलरेशन, इफ वी ब्रिंग सम कॉज मीन्स if we consider a force which is not there actually but just to make the newton's law valid, agar hum ek force laga dein to we can make the newton's law valid, right, even for this observer. nahi yaar ye baat samajh nahi aayi, nahi aayi, nahi aayi, nahi aayi, nahi aayi bhai. amoeba ki taange hoti hain kya? no sir. आप बायो से समझ लें, आप अमीबा की टांगे नहीं होती है, तो अमीबा चलता कैसे? हाउ डज अमीबा मूव? जो बायो वाले उनसे पूछ रहा हूं मैं। स्यूडोपोडिया का है, स्यूडोपोडिया का है, का कैसे डिफाइन करोगे स्यूडोपोडिया? बोलो, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जो उसके बॉडी में प्रोड्यूस करता है, वो जो आपको ऐसा लगता है कि वो पैरों की तरह काम कर रहा है, बट वो पैर तो नहीं है। इट एक्ट्स लाइक फीट बट इट इज नॉट अ फीट, यही तो मतलब है ना रे? यस सर। यही तो होता है। तो आप कह रहे थे कि भाई ये पैरों की तरह तो बिहेव कर रहा है, बट ये पैर है नहीं एक्चुअली में। उसी तरह से अगर मान लो कि मैं यहां पर न्यूटन्स लॉ वैलिड करना चाहता हूं, तो भाई ये वैलिड इसलिए नहीं है ना कि फोर्स नहीं है, ठीक है, ये वैलिड इसलिए नहीं है कि फोर्स नहीं है। तो अगर मैं फोर्स लगा दूं, फोर्स अपनी तरफ से अज्यूम कर लूं, जो एक्चुअली में वो फोर्स है नहीं, बट मैं एक मान लूं, एक झूठा फोर्स, जस्ट टू जस्टिफाई दिस एक्सेलरेशन, एक झूठा फोर्स मान लूं जो इस एक्सेलरेशन को जस्टिफाई कर सके, तो क्या न्यूटन्स लॉ वैलिड हो जाएगा या नहीं होगा? हाँ ना, बोलो। सिंपल सी बात है, हो जाएगा यार, आप फोर्स लगा दो ना अपनी तरफ से, ऐसा कर सकते हैं, करेंगे, और यही कॉन्सेप्ट है। यही जो फोर्स है जो लग नहीं रहा, जिसको हम जबरदस्ती ला रहे हैं पिक्चर में, जो झूठा है, जो सच्चा फोर्स नहीं है, झूठा फोर्स है, दिस फोर्स इज कॉल्ड अ स्यूडो फोर्स। समझ में आई बात? तो अगर आपसे कोई पूछ रहा है कि व्हाट इज अ स्यूडो फोर्स, तो स्यूडो फोर्स इज अ नॉन रियल फोर्स व्हिच इज अप्लाइड ऑन अ बॉडी इन नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस टू मेक इट इनर्शियल। फिर से सुने, मैं लिखवा दूंगा अभी, बट फिर से सुने, स्यूडो फोर्स एक ऐसा फोर्स है जो एक्चुअली में बॉडी पे एक्ट नहीं करता, हम उसको बॉडी पे एक्ट करवाते हैं या अज्यूम करते हैं ताकि हम न्यूटन्स लॉ को वैलिड कर सकें इन अ नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस आल्सो, तो उस फोर्स को हम स्यूडो फोर्स कहते हैं, ठीक है। तो परिभाषा लिख लीजिए, डेफिनेशन लिख लीजिए,
a non-real force, a non-real force assumed to be acting on a body, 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 to make non-inertial frame of reference inertial, to make non-inertial frame of reference inertial, to make non-inertial frame of reference inertial is known as pseudo force. लिख लिया आप लोगों ने डेफिनेशन, टू मेक नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस इनर्शियल. यार मैंने क्या बताया था, कोई मुझे याद दिला सकता है? व्हाट वाज द फर्स्ट लाइन दैट आई डिक्टेटेड? अ नॉन रियल फोर्स व्हिच इज अस्यूम्ड टू बी एक्टिंग ऑन द बॉडी टू मेक नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस इनर्शियल इज नोन एज स्यूडो फोर्स. ठीक है तायरा? यहां तक सबने लिख लिया? प्लीज टेल मी. ओके, अब आगे इसी में लिखें, द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस फोर्स, आगे इसी में लिखें, द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस फोर्स, मैग्नीट्यूड ऑफ दिस फोर्स इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ of mass of body being observed and acceleration of the non-inertial frame and its direction will be opposite to the direction of acceleration of non-inertial फ्रेम ऑफ रेफरेंस. पहले आप यहां तक नोट कर लीजिए, फिर इसका मैं मीनिंग समझाता हूं. ये जो अभी लिखा है मैंने, इसको भी नोट कर लीजिए, फिर इसका मैं मतलब समझाता हूं आपको. Done, sir. सब यहां तक लिख लें भाई, सबने लिख लिया? Done, sir. ठीक है, मैंने आपसे ये तो बता दिया कि भाई एक फोर्स हमें अज्यूम करना है टू व्हेनेवर वी डील विद द नॉन इनर्शियल फ्रेम. तो जनरली हमारे नॉन इनर्शियल फ्रेम वो फ्रेम होगा जो एक्सेलरेटेड फ्रेम है, जिसमें हम बैठ के दूसरे बॉडी को ऑब्जर्व कर रहे हैं. तो जब भी ऐसा होगा तो उसमें हम स्यूडो फोर्स लेंगे. ये तो मैं आपको बता चुका हूँ. उस स्यूडो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी और उसकी वैल्यू क्या होगी? तो स्यूडो फोर्स जो हम किसी भी बॉडी पे अज्यूम करेंगे, इट विल हैव अ वैल्यू इक्वल टू द मास ऑफ द बॉडी. मतलब स्यूडो फोर्स की वैल्यू क्या होगी? मास उस बॉडी का जिसको हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, मल्टीप्लाइड बाय द एक्सेलरेशन ऑफ नॉन इनर्शियल फ्रेम. इज इट क्लियर? टेल मी यस और नो. भाई फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन होता है ना, तो मास किसका लेना है? जिस बॉडी को आप ऑब्जर्व कर रहे हो. और एक्सेलरेशन किसका लेना है? जितना नॉन इनर्शियल फ्रेम का एक्सेलरेशन है. yes, समझ आ गई बात? yes, इसकी डायरेक्शन yes, क्या होगी? अब इस बात पर ध्यान दीजिएगा कि इसकी डायरेक्शन क्या होगी. इस वर्ड पे ध्यान दो कि इसकी डायरेक्शन बॉडी के मोशन की डायरेक्शन नहीं होगी. इस बात को याद रखिएगा, बॉडी के मोशन की डायरेक्शन में ये फोर्स नहीं माना जाएगा. ये फोर्स हम कंसीडर करेंगे इन अ डायरेक्शन ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन ऑफ नॉन इनर्शियल फ्रेम. क्या मतलब?
ये फ्रेम मतलब ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन या इस फ्रेम का एक्सेलरेशन किधर है, राइट? तो इस बॉडी का जो हम फोर्स अज्यूम करेंगे, जिसको हम स्यूडो फोर्स कहते हैं, वो हम अज्यूम करेंगे लेफ्ट। नहीं आई बात समझ में? इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि ये बॉडी किधर जाती हुई दिख रही है या किधर जा रही है, उससे कोई मतलब नहीं। नहीं आ रही बात समझ में? बॉडी किधर जा रही है या किधर जाती हुई दिखाई दे रही है, उससे मतलब नहीं है। हमें फोर्स की डायरेक्शन किसके रेस्पेक्ट में लेनी है? जिधर नॉन इनर्शियल ऑब्जर्वर जा रहा है, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में हमें फोर्स कंसीडर करना है। Yes. समझ गए? जिधर ऑब्जर्वर जा रहा है ना, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में ये फोर्स कंसीडर करना है। और लेफ्ट जाए तो राइट? क्या क्या कहा कहा भाई? ये सबको क्लियर हो गया? हाँ ना बोलो। Yes, sir. ठीक है, तो वील कंटिन्यू दिस डिस्कशन इन द नेक्स्ट क्लास। तो आज इतना ही रहने दो, इतना पढ़ो, तो वील डिस्कस द रेस्ट ऑफ द थिंग्स और फ्यू क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दिस इन द नेक्स्ट क्लास व्हिच इज ऑन टुमारो, राइट? तो आज इतना ही रहने दो। थैंक यू सर। यस, अगर नहीं बॉडी किधर जा रही है उससे मतलब नहीं है तायरा। ऑब्जर्वर जो ये नॉन इनर्शियल ऑब्जर्वर है या फ्रेम है, वो जिधर जा रहा है उसके ऑपोजिट में हमें स्यूडो फोर्स लेना है। अभी इतना रट के रखो आज, बाकी इसका क्यों ऐसा बताया, आई विल एक्सप्लेन दैट थिंग्स विद